सीतामढ़ी के एक स्कूल में ऐसी तस्वीर सामने आई है जिसे अगर आप एक बार देख लें तो ऐसे स्कूल में अपने बच्चों को पढ़ाने के लिए 10 बार सोचेंगे। आखिर हम ऐसा क्यों कह रहे हैं, देखिए इस रिपोर्ट में। समस्या यही है जो सफा खत्म स्कूल है। बच्चा खाना खाना सफा। बिहार की बदहाल शिक्षा व्यवस्था। स्कूल में खर्राटे भरते हैं गुरुजी। चार 400 बच्चों पर सिर्फ 3 शिक्षक। स्कूल बिल्डिंग भी है जर्जर। बच्चा खाना खाना सफा। बच्चा खाना। कभी भी हो सकता है बड़ा हादसा। कुर्सी पर आराम फरमा रहे ये शख्स पेशे से शिक्षक हैं, लेकिन जिस वक्त इनको अपनी जिम्मेदारी निभानी थी उस वक्त चैन की नींद ले रहे हैं। अब इन तस्वीरों को देख भला कौन इस स्कूल में अपने बच्चों को पढ़ाना चाहेगा। जिस स्कूल के टीचर नौनिहालों के भविष्य संवारने के बजाय चैन की नींद सो रहे हों, वहां भला कौन अपने बच्चों को पढ़ाना चाहेगा। अब हम आपको इस स्कूल से भी परिचित करा देते हैं। ये तस्वीर सीतामढ़ी के राजकीय मध्य विद्यालय ननकार सिमरदह की है। हालांकि शिक्षक की बेपरवाही पर जिला शिक्षा पदाधिकारी काफी सख्त दिख रहे हैं और जांच के बाद कार्रवाई की बात कर रहे हैं। अगर सोते हुए हैं शिक्षण कार्य के समय तो उन पर कार्रवाई होगी। सारे टीचर को जो है तो समय से स्कूल में रहना है, समय से बच्चों को पढ़ाना है और एक स्कूल की एक्टिविटी में भाग लेना। अगर ऐसा कोई वीडियो है आपके पास या किन्हीं के पास है तो वो कंप्लेन करें, उनके खिलाफ जो भी उचित कार्रवाई होगी विभाग के अनुसार की जाए। ये तो हो गई ड्यूटी से बेपरवाह शिक्षक की बात। अब हम बिहार की बदहाल शिक्षा व्यवस्था के दूसरे पहलू यानी शिक्षा व्यवस्था पर भी नजर डाल लेते हैं। ननकार सिमरदह के इस स्कूल की बिल्डिंग जर्जर है। पूरी बिल्डिंग बांस बल्ली के सहारे टिकी हुई है। स्कूल के कमरों को जरा गौर से देखिए। दीवारों में लगी खिड़कियों का दरवाजा तक झड़ गया है। कड़ाके की ठंड का मौसम, ऊपर से कमरे की ऐसी व्यवस्था। बच्चे पढ़ेंगे या ठंड के ठिठुरन से कांपेंगे, इसका अंदाजा आप लगा सकते हैं। यानी बिल्डिंग इतनी खस्ता हाल है कि कभी भी कोई बड़ा हादसा होने की संभावना बनी रहती है, जिसका डर यहाँ के स्थानीय लोगों में भी बना रहता है। स्कूल के प्रिंसिपल के मुताबिक इस स्कूल में करीब 400 बच्चों का नामांकन है, लेकिन स्कूल में टीचर केवल 3 हैं, जिसके सहारे नौनिहालों के भविष्य को संवारने का काम किया जाता है। समस्या यही है जो सफा खत्म स्कूल है। सफा गिर गेल है और मास्टर नहीं है। एमे दुनिया भर के लड़का है, एमे मास्टर एको गो न है। वे 3 गो मास्टर है, 3 गो मास्टर से कथी होको। स्कूल के गड़बड़ है, खपड़ा फरोश है, अब गिरत है, ओकरा के तरीका निदान होए के चाहिए। समस्या है विद्यालय में, जो हमारे विद्यालय जो है 6 वर्ग किलोमीटर के परिधि में अवस्थित है। इसके अंतर्गत लगभग 3 प्राथमिक विद्यालय आते हैं, जहाँ के बच्चे 6 to 8 यहाँ पर पढ़ने आते हैं। यहाँ पर 4 से 12 बच्चे का नामांकन है, क्योंकि मात्र हम लोग 3 शिक्षक हैं। इससे पढ़ाई लिखाई में बहुत दिक्कत होती है और बड़ कक्ष जो है इसकी स्थिति बहुत ही दयनीय है। यहाँ जो बड़ कक्ष है, 4 ही बड़ कक्ष है, वो भी बहुत पुराना है, 40 वर्षों से अधिक पुराना है। जब से सर्व शिक्षा अभियान आई है तब से यहाँ एक भी बड़ कक्ष का निर्माण नहीं हुआ है। बिहार की बदहाल शिक्षा व्यवस्था में कोई सुधार नहीं हो रहा, जबकि शिक्षा व्यवस्था को लेकर सीएम नीतीश कुमार की सरकार पिछले 15 सालों से दम भरती आ रही है। गठबंधन चाहे जिसका रहा हो, लेकिन शिक्षा व्यवस्था में कोई सुधार नजर नहीं आता। आपको दिखाई गई बदहाल शिक्षा व्यवस्था की तस्वीरें बिहार में शिक्षा को लेकर सरकार की संजीदगी को बखूबी बयां कर रही हैं। सीतामढ़ी से न्यूज स्टेट बिहार झारखंड के लिए आनंद बिहारी की रिपोर्ट।